हेलो व्यूवर्स, अब आपको 20 से 25 हज़ार खर्च करने की ज़रूरत नहीं। अब आपके गाड़ी का रिटार्डर बॉक्स इजीली रिपेयर हो जाएगा। मैं इस वीडियो में आज आपको दिखाऊंगा कि कैसे गाड़ी का रिटार्डर बॉक्स रिपेयर किया जाता है और स्टेप बाय स्टेप हम आपको इसकी मुकम्मल रिपेयरिंग पे गाइड करेंगे। और अगर आपको इसके पॉइंट्स ना मिलें तो आप हमें वीडियो में कमेंट में पूछ सकते हैं। हम आपको इसकी लोकेशन बता देंगे कि आपको ये कहाँ से मिल सकते हैं या हम आपको अवेलेबल करा देंगे। सो डोंट फॉरगेट लाइक एंड सब्सक्राइब।
सो फाइनली अब रिटार्डर बॉक्स रेडी हो चुका हुआ है। अब हम इसका बाकायदा टेस्ट करेंगे और इसके टेस्ट में अभी आप लाइव देखेंगे कि इसके चारों के पॉइंट वर्किंग कर रहे हैं। अगर इनमें से कोई भी पॉइंट वर्किंग ना करे तो इसका मतलब है ये गाड़ी के अंदर रिटार्डर बॉक्स काम नहीं करेगा। और अभी आप देख रहे हैं कि हमारे चारों पॉइंट ओके हैं। अब इसकी बारी है बॉडी के अंदर इसको फिक्स करने की, और इस तरह हमने आज का रिटार्डर बॉक्स रेडी कर लिया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।